बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं डॉक्टर उस्मान और आप देख रहे हैं दी फार्म फिट। आज का टॉपिक हमारा है कि जी आप जानते हैं कि मौसम चेंज हो रहा है और मौसम चेंज के साथ साथ बहुत से मसले मसाइल हमारे गले को लेके पेश आ रहे हैं, जिसमें स्पेशली जो है वो बहुत ज़्यादा खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, इवन के प्रोडक्टिव खांसी है जिसमें रेशे वाली भी है और खुश खांसी भी बहुत ज़्यादा आ रही है। उसका हल क्या है, कौन सा सिरप हम इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन से सिरप की क्या डोज़ है, किस मकसद के लिए काम आता है, आज का टॉपिक हमारा है। इसको हम कवर करेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि बहुत से सिरप मैं आपके सामने रखे हुए हैं और एक एक सिरप करके मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा सिरप किस काम आता है, किस वक्त इसको इस्तेमाल करना है और कौन कौन इसको इस्तेमाल कर सकता है। सबसे राइट से हम स्टार्ट करते हैं। ये है जी सबसे पहले आप एसिफाइल सिरप आपको नज़र आ रहा है। एसिफाइल कफ सिरप है। ये जो है ये खुश खांसी के लिए इसको यूज़ किया जाता है। एसिफाइलिन इसका फार्मूला है। ये बच्चे बड़े सारे इसको यूज़ कर सकते हैं, इवन प्रेगनेंसी में भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं। सेकंड नंबर पे जो आपको नज़र आ रहा है वो है जी एसिफाइल 125, यानी कि ये जो है ये प्रोडक्टिव खांसी, ये म्यूकस जो होता है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा वेट खांसी आती है, गीली खांसी आती है, रेशे के साथ खांसी आती है और उसके साथ बहुत ज़्यादा येलो कलर का रेशा आता है, उसको ख़त्म करने के लिए एसिफाइल 125 दिया जाता है। तीसरे नंबर पे सबसे पुराना सिरप चल रहा है, इसको जी हाइड्रोलिन सिरप कहते हैं। ये खुश खांसी के लिए सबसे अच्छा सिरप है। इससे अच्छा सिरप आज तक नहीं आया जो कि खुश खांसी में आपको फ़ायदा दे सके। चौथे नंबर पे जो सिरप आ रहा है वो है जी साइरोलिन सिरप। ये जो सिरप है ये भी बेसिकली खांसी के लिए ही है, जो कि रेशे वाली खांसी होती है। अब होता क्या है कि आप जानते हैं कि मौसम चेंज हो रहा है, गर्मी से सर्दी की तरफ जा रहे हैं, तो होता ही है कि जैसे ही थोड़ा सा ठंडा पानी पिया या मौसम की चेंज की होने की वजह से हमारी बॉडी में भी मसले मसाइल होते हैं, जिसकी वजह से हमारे गले में, हमारे मुंह में रेशा पैदा हो जाता है। रेशा जो है वो बाज़ दफ़ा निकलता नहीं है, बहुत दफ़ा ज़ोर लगाने से भी नहीं निकलता। तो उसके लिए ऐसे सिरप आते हैं जो कि आपका सांस की नाली में से रेशे को खींच के बाहर निकालता है और आपका सांस और आपकी सांस की नाली को क्लियर करता है और इजीली आपकी जो सांस लेने के लिए जो मुश्किलात पैदा हो रही होती हैं उसको ये ख़त्म करता है। तो ये सिरप जो है ये साइरोलिन, ये उस काम आता है। अब नेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो उसके बाद आता है जी कोसोम सिरप। ये ड्राई कफ होती है उसके लिए आता है और साथ में अगर ठंड लगी हो, यानी कि नज़ला ज़ुकाम बह रहा हो, नाक में से पानी आ रहा हो, आंखों में से पानी आ रहा हो, स्नीजिंग हो रही हो और साथ में आपको कफ हो, तो उसके लिए आप ये कोसोम सिरप यूज़ कर सकते हैं। वेरी नेक्स्ट उसके बाद आता है जी ब्रोनोकॉल सिरप। जैसे कि आपको इसकी शक्ल से पता चल रहा है, ये चेस्टी कफ के लिए, यानी कि फेफड़ों में बहुत ज़्यादा बलगम का जम जाना, बहुत ज़्यादा गले में से बलगम का आना, रेशे का आना, उसको ख़त्म करने के लिए, उसको ख़राज करने के लिए इसको हम इस्तेमाल करते हैं। उसके वेरी नेक्स्ट जो हमने देखा है वो है जी कोफर्ब सिरप। ये है जी आईवी लीफ। आईवी लीफ जो है ये सिरप आया है, बड़ा ज़बरदस्त सिरप है, जो कि एक नेचुरल तरीके से एक लीफ है, पत्ता है, उससे इसको एक्सट्रैक्ट करके इसको लिया जाता है। इसके कई फ़ायदे हैं। ये आप ना सिर्फ खुश खांसी में बल्कि आप इसको रेशे वाली खांसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका फ्लू हो रहा है, कफ़ बहुत ज़्यादा हो रही है, इसके अलावा सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, उसमें भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और सबसे मेन चीज़ है कि जितने भी डायबिटिक पेशेंट हैं उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि डायबिटीज़ जो लोग होते हैं वो शुगर फ्री लेना चाहते हैं ताकि उनकी शुगर ना हाई हो जाए, तो ये शुगर फ्री है, इसलिए ये कोफर्ब सिरप शुगर फ्री भी है और आप इसको किसी भी खांसी में यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट में, वैसे तो बहुत से सिरप हैं लेकिन ये मैंने टॉप सिरप निकाले हैं जिनके लिए बहुत ज़्यादा लोग इस्तेमाल करते हैं और जिनका आपको फ़ायदा होगा, और जो ओटीसी प्रोडक्ट भी हैं, यानी कि आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लास्ट में जी एल्फर्ब सिरप। एल्फर्ब सिरप तो बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ आई है। ये बेसिकली एल्टर बेरीज़ होते हैं, ये बेरीज़ की एक किस्म होती है, उसको एक्सट्रैक्ट करके और विटामिन सी और जिंक को एक्सट्रैक्ट करके ये बनाया जाता है। टोटल नेचुरल सिरप है। इसके अंदर कोल्ड, फ्लू, इसके अलावा अगर आपकी खांसी कर करके इम्यूनिटी वीक हो गई है, इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये सिरप इस्तेमाल किया जाता है। कफ़ के लिए, खांसी के लिए और इसके अलावा फ्लू के लिए, इवन कि आपका सांस में प्रॉब्लम हो रही है उसके लिए भी ये सिरप आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अगर हम डोज़ की बात करें ये सारे सिरप्स की, तो इन सारे सिरप की डोज़ जो है वो वंस डेली होती है। बाज़ दफ़ा आप कंडीशन पे ट्वाइस डेली भी दे सकते हैं और थ्राइस डेली भी दे सकते हैं।
कंडीशन पे डिपेंड करता है। अगर बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है तो 3 दफ़ा दिन में दें, अगर हालत इतनी ज़्यादा सीरियस नहीं है तो 2 दफ़ा दें, तो 1 दफ़ा भी इसको दे सकते हैं। प्रेगनेंसी में अगर देखा जाए तो प्रेगनेंसी में भी इसको यूज़ किया जा सकता है। बहुत ज़्यादा छोटे बच्चों को डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बगैर आपने इस्तेमाल नहीं करवाना। अगर बच्चा 5 साल से बड़ा है तो उसको 1 टीस्पून आप दे सकते हैं। किसी भी फार्मेसी से आप ले लें, इस स्क्रीन का आप स्क्रीनशॉट ले लें और आपको कोई भी मसला हो आप ये सिरप किसी भी फार्मेसी से ले के इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वीडियो सिर्फ़ और सिर्फ आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए, ये किसी डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन का अल्टरनेट नहीं है। इसलिए जब भी आपने कोई चीज़ यूज़ करनी है आपने डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बगैर यूज़ नहीं करनी। मज़ीद अगर कोई मसला मसाइल है तो किसी अच्छे कंसल्टेंट को आप चेक करवाएं और आप उससे रिकमेंड कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि ये एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये सारे सिरप मैंने आपके साथ शेयर किए। इंशाल्लाह अगर आप ये यूज़ करते हैं तो आपको इसका भरपूर फ़ायदा होगा। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट सेक्शन में एक खूबसूरत सा कमेंट भी करिएगा ताकि हमारी हौसला अफजाई भी हो सके। तो इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको सेहत कामिला आजिला अता फरमाए। इंशाल्लाह एक और वीडियो में फिर मुलाकात होगी। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए कीप वाचिंग, कीप सपोर्टिंग दी फार्म फिट। अपना ख्याल रखिएगा। मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।